देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों यहाँ पे जो एक एम्पलीफायर है जो कि 4440 का है, तो इसमें जो दोस्तों प्रॉब्लम है, जो ये पूरी तरह से इसमें साउंड नहीं देता है। इसमें सप्लाई यहाँ पे आता है, जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हो आप, इसमें कार्ड में भी सप्लाई आ रहा है और यहाँ पे भी पावर में सप्लाई शो कर रहा है। बट हमारा क्या है कि हमारा जो आउटपुट होता है स्पीकर में, वो बिल्कुल इसमें कुछ आ ही नहीं रहा है। और मान लेते कि अगर आईसी भी ख़राब होता है तो उसमें थोड़ा सा हमिंग का प्रॉब्लम या जो भी हो, इसमें थोड़ा सा साउंड आता है। लेकिन मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो बैक साइड से मैंने स्पीकर का वायर लगाया हुआ है, बट इसमें कोई साउंड का इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है यहाँ पे। तो सबसे पहले इसमें हम क्या करेंगे ऐसे कंडीशन में कि इसका हम आईसी को पिन बाई पिन चेक करेंगे कि हमारा पिन पे वोल्टेज आ रहा है या नहीं। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों, मल्टीमीटर को हम डीसी वाले पे पॉइंट कर देंगे और यहाँ पे हम इसको बोर्ड को हम कुछ इस तरीक़ा से रखेंगे वोल्टेज चेक करने के लिए। और यहाँ पे दोस्तों कुछ सावधानी के साथ यहाँ पे आपको यहाँ पे एक कागज़ का टुकड़ा रख देना होगा, क्योंकि हीटसिंक और कोई वायर में टच ना हो। तो यहाँ पे इस तरीक़ा से रख लेना है और इसमें सप्लाई देना है। और एक वायर को दोस्तों हम माइनस वाले पे रखेंगे, जो कि हमारा ये हीटसिंक पे है, या आप माइनस यहाँ पे भी लगा सकते हो, जो कि हमारा यहाँ पे कैपेसिटर पे माइनस है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें एक को हीटसिंक पे लगा लेंगे। इसका हीटसिंक हमारा माइनस ही होता है और इसका जो यहाँ वाला पिन है इस साइड से यहाँ पे, तो यहाँ पे दोस्तों हमारा 15 वोल्ट शो कर रहा है, जो कि हमारा प्लस है। और इस पे भी हमारा शो कर रहा है वोल्टेज। बट हमारा क्या है दोस्तों कि जो इसके अलावा कोई और पिन में हमें कोई वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। यहाँ पे अब देख पा रहे हो, मैं सभी एक एक पिन को चेक कर रहा हूँ, बट यहाँ पे किसी भी पिन में शो नहीं कर रहा है। सिर्फ यहाँ पे जो हमारा प्लस आता है उस पे है और इस पे, दोनों में वही सेम प्रॉब्लम है। कोई आईसी पे कोई सा वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। तो ये आईसी दोस्तों बिल्कुल तरीक़ा से शॉर्ट होकर ख़राब हो चुका है, जिसके कारण हमारा कोई भी रीडिंग हमारे यहाँ पे सही नहीं बता रहा है, सिर्फ हमारा वोल्टेज का बता रहा है। तो इससे ये आईसी सही नहीं होता है और बाकी में आना चाहिए। तो 4440 आईसी को किस तरीके से चेक किया जाता है कि हमारा ये ख़राब है या सही, तो उसका भी मैं एक अलग से वीडियो बना रखा है। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से देख सकते हो, तो आपको अच्छे तरीक़ा से समझ में आ जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा दोस्तों कि मैं यहाँ पे वोल्टेज को मापा, तो किसी भी पिन पे कोई वोल्टेज शो नहीं कर रहा है। सिर्फ हमारा जो यहाँ से 12 वोल्ट प्लस जा रहा है यहाँ पे, वही शो कर रहा है, बाकी किसी पिन पे नहीं आ रहा है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे दोस्तों कि जो आईसी यहाँ पे लगे हुए हैं उसको हम सिंपली चेंज कर देंगे। बाकी हमें इसमें कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। थोड़ा यहाँ पे कैपेसिटर फुला हुआ है, क्योंकि यहाँ पे फटने का कारण यही दोस्तों कि यहाँ पे जो आईसी हमारा बिल्कुल तरीक़ा से शॉर्ट हो चुका है और यहाँ पे कैपेसिटर उसी की वजह से ख़राब हो चुका है। तो चलिए हम पहले आईसी को चेक कर लेते हैं, कैपेसिटर को बाद में चेंज करेंगे। तो यहाँ पे हम आईसी को खोल कर इसका आईसी हम चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको चेंज कर दिया है आईसी को। अब हम चलिए इसको ऑन करते हैं और फिर देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो ख़त्म हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे रहा मेरा स्पीकर और चलिए हम इसको ऑन करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमारा ये इसमें एफएम चल रहा है, बट इसमें एक आपको हमिंग जैसा साउंड आ रहा है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि आईसी के ख़राब होने की वजह से यहाँ पे जो कैपेसिटर है
वो ख़राब हो चुका है। तो कैपेसिटर को अगर हम बदल देते हैं तो ये हमारा प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है। तो चलिए हम इस कैपेसिटर को भी चेंज कर देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे कैपेसिटर को चेंज कर दिया है। जो पुराने वाला कैपेसिटर था वो यहाँ पे इस तरीक़ा से फूल गया था, ये ख़राब हो चुका था। उसके वजह से यहाँ पे हमारा जो स्पीकर में हमिंग का प्रॉब्लम आ रहा था। तो कैपेसिटर मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया है। अब चलिए हम इसको ऑन करते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे ये ऑन हो चुका है और इसमें किसी तरह का भी हमिंग का प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों ये जो करकराहट की आवाज़ है ये हमारे नॉब की वजह से होता है। तो आप इसमें मशीन का तेल का एक बूंद इसमें डाल देंगे, ये प्रॉब्लम ख़त्म भी हो जाएगा इसका भी, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों कि हमिंग का प्रॉब्लम जो था कैपेसिटर की वजह से हो रहा था, तो मैंने इसको चेंज कर दिया तो वो हमारा भी प्रॉब्लम ख़त्म हो गया। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।